31 आया 31, और इसमें भी काफ़ी आप देखेंगे बैक स्पेस का ही प्रयोग हुआ है। आज तो पूरा जो है हिंदी टाइपिंग उतना सही नहीं हो पाया है और अच्छे से मैं ध्यान भी नहीं लगा पाया इसमें, क्योंकि बहुत बार फ़ोन आ रहा था। तो अब यहाँ पर एंड करते हैं, कल सुबह जो है मिलते हैं इंग्लिश और हिंदी के टाइपिंग एपिसोड नंबर 4 में। लाइक शेयर कीजिएगा दबा के। धन्यवाद।